हेलो पीपल, वेलकम बैक टू दिल बुकर। आज हम लेके आए हैं एक बहुत ही डिमांडिंग रेसिपी जो कि है खांसी वाला काढ़ा। अभी सूखी खांसी अगर हम में से किसी को भी हो रही है तो हमें बहुत डर लग रहा है, बिकॉज ऑफ मौसम भी वो हो सकती है। इट्स नॉट नेसेसरी कि कोरोना से ही हो। सो अगर आपको बिकॉज ऑफ मौसम सूखी खांसी है तो आप ये काढ़ा लीजिए। 3 दिन लगातार अगर आप लेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा फायदा इसका होने वाला है। एंड ही इज लड्डू, he is a new member of our Dil Bukker family and our family. Okay, say hi Laddu. Hi. Okay, चलो आप फटाफट से काढ़ा देख लीजिए, फिर मेरे को आपसे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात भी करनी है। ओके, सबसे पहले हमें चाहिए इलायची, लौंग, काली मिर्च, तुलसी के पत्ते, सौंठ एंड काला नमक। इसके अलावा हमें चाहिए घर में यूज होने वाला नॉर्मल क्रशर, जिसे हम उखल मूसल भी बोलते हैं। हम 1 कप काढ़े के हिसाब से आपको इंग्रेडिएंट बता रहे हैं। हमें चाहिए 2 इलायची, 2-3 काली मिर्च, 2 लौंग एंड 5 से 7 तुलसी के पत्ते। इन सबको हम क्रश कर लेंगे मूसल की हेल्प से, धीरे धीरे करके एकदम बारीक जितना आप कर सकते हैं उतना क्रश कर लेंगे। आप देख सकते हैं। अब हम एक पानी गर्म करने के लिए कंटेनर लेंगे जिसमें हम 1 गिलास पानी डाल देंगे। गैस फ्लेम ऑन कर देंगे। इसके बाद में हमने जो क्रश करके हमारे सामान लिए हैं वो हम इसमें डाल देंगे। इसके अलावा डाल देंगे सौंठ 1/2 चम्मच और इसे उकलने देंगे। ऑलमोस्ट 20 to 25 मिनट्स में ये अपनी क्वांटिटी से आधा रह जाएगा एंड जो सारे इंग्रेडिएंट हैं उनका रस इसमें अच्छे से आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये आधा रह चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे ब्लैक सॉल्ट 1/4 टीस्पून। इसे एक बार उकाल लेंगे एंड दैट्स इट, द काढ़ा इज रेडी। आप देख सकते हैं बहुत ही थोड़ी क्वांटिटी में हमें काढ़ा लेना है। ये कोई चाय नहीं है कि हमें बहुत सारा पीना है। बहुत ही थोड़ी क्वांटिटी में काढ़ा जो है हमारे लिए बहुत ही कारगर होता है। है ना, बहुत ही क्विक और बहुत ही इजी वाला। ये इम्यूनिटी बूस्टिंग भी है, तो आप फटाफट से इसको बनाइए और सब जने पूरे घर के इसको पीजिए ताकि आपको बिल्कुल भी खांसी नहीं होगी। और साथ ही साथ देखते रहिए दिल बुकर मेरे अगले वीडियो के लिए। एंड कीप लाइकिंग अस, कीप शेयरिंग द वीडियोस एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल इफ यू हैव नॉट येट सब्सक्राइब, क्योंकि अब तो लड्डू भी आ गया है। एंड एक और बात, इसका नाम ई से आने वाला है, मतलब ई से है। तो अगर आपके पास कोई बहुत अच्छा नाम हो तो आप प्लीज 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 हमारे साथ शेयर कीजिए उसको कमेंट बॉक्स में। एंड कीप द लव ऑन।